और ये दादी मेरी रोटी पैक कर रही है सरकारी कागज में। मांग तो सही जल्दी जाना तिल तो बोल तो सही मुझे दे दूं तो दगुड़ गया। हाँ लाइस में दादी ने पत्थर भर के दिए गाँव से उससे पता चलेगा कि गर्म हो रही है। हाँ तो पूरे दोनों खेत हमारे नीचे जा चुके हैं। तो मैं इतनी दिन दोपहरी रास्ता नाप रही हूँ घर के लिए और पाँव ऐसे हो रहे मेरे कसम से ऐसे बैंड बज रही है ना बहुत भयंकर वाली। वो तो जहाँ 2 मिनट के लिए बस में ऐसे ऐसे हो रहा। अभी मैं यहाँ जरा हाथ मुँह धोती हूँ पानी वानी भर के ले जाती हूँ थोड़ा सा मस्त ठंडा चिल पानी पीती हूँ। कोई भी नहीं है यहाँ खाली हुई हूँ पंदेर। ये पंदेरा इतना खाली क्यों है भाई। ओ माय गॉड यहाँ से भी पानी आने लग गया। आउच लगता है साफ कर दिया किसी ने यहाँ। तो मैं पहुँच गई हूँ अपने घर और ये क्या कर रखा है इधर कबाड़ कबाड़ सारा किचन बना दिया इधर। यहाँ तो खाना बन गया। दादी आएगी मर गई। हाथ मुँह धो दिया यार मैंने उसमें। हाँ अब नहीं मेरे बस की। मैं थक गई पूरी तरह से। क्या ककड़ी है यू ककड़ी नहीं बता ककड़ी अलग ही रखो। ये दी ककड़ी देखो ये देखो मेरी दादी यहाँ मेरा बैग भरने में तुल रखे हैं। ये खाना बन गया। ये बल सारे ले जा बल इधर ना जो बेचने जाना है क्या मुझे। अगले दिन रेडी लगा दूंगी मैं। अरे संजू अच्छे होते बाबू खाने में। ये वीडियो बना रही हूँ मैं बात नहीं कर रही। दादी सोच रही मैं इनसे बात कर रही। बस एक ही ककड़ी है यार ये लास्ट में एक ही बची है बस। अबे तो ये कम से तुम तो खवेलिया रब बुना सीखे हैं। एक ही तो दी आपने और क्या? एक ककड़ी एक ही तो थी आई। तो तू गाय नहीं हुए थे बेटे हैं हाँ एक ही मिली बोलिए कि नहीं दो तो झूठ क्यों बोल रही फिर। तो उसमें से हमने एक खाई ना। ले। एक नहीं 1.5 खाई सॉरी। और ये है अमरूद इतने सारे ये हमारे पेड़ के हैं क्या हाँ हैं। ओहो हमारे पेड़ के अमरूद बस इतनी। वैसे तो ये गला गला सा लग रहा मुझे। कौन सा रास्ता पर खा लिए लाई ना यार। अरे ये अरसा 1-2 निकालो ना आप अपने के लिए। इसका ठीक क्यों हम था इतने सारे लोग आ रखे थे हम ते सारे हमको। और ये भी ले जाना मुझे यार ये देखो ये कद्दू सेब का ना चाहिए क्या क्या चीज सेब थोड़ी आऊं मेरा मेकअप बॉक्स है वो। दे देनी हैं धोके देने हाँ धोके पूरी है वो साड़ी। हे गाइस गुड इवनिंग एंड वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। पर भाई यूं थे तो दे सकूं। तो मैं दादी का काम छोड़ के जा रही हूँ पर कल कपड़े धोने का। छान ले वो 2 मिनट पहने मैंने पसीने का होगा और कुछ भी नहीं। वो जयमाला तक ही पहना था उसके बाद चेंज कर दिया था वो सिर्फ हल्दी तक ही पहना था। तो एक्चुअली कल मुझे मतलब मुझे जाना है देहरादून और मैं दिन में आई और बैंड बज गई थी मेरी क्योंकि मैं 3-4 दिन से सोई नहीं बिल्कुल भी। तो ऐसे हो गई थी ना मेरी हालत बहुत गंदी वाली। तो मैं आई और मैं खाना खाया और सो गई। उसके बाद 6 बजे उठी कहीं गई भी नहीं किसी से मिली भी नहीं बस सिर्फ बगल में अगल बगल दादी है उनसे मिली बस। पैसे नहीं है उसमें इसमें तो मैं पायल लेके आई थी इयरिंग होगी उसमें। चाहिए तुम्हें ये बटवा चाहिए ना भाई मिलके ना है ना पैसे पैसे तो है नहीं पैसे वाला तू बुला थोड़ा का पेट गाली पैसे तो है नहीं बटुए का क्या करूँ। और मेरी दादी को देगा कितने दिन से चल इधर उधर चल रही थकती नहीं है मेरी दादी भी। एक हम है 2 दिन शादी में क्या गए थक गए हम तो। एक तो चढ़ाई थी कौन सी स्वेटर सुबह ठंड लगा है मेरे पास जैकेट ये तो रही ये दूध पी रही हूँ। दादी तो सबसे ज्यादा बैग भरती है आओ वैसे ये बात तो सही है कोई गांव आता तो खाली हाथ नहीं जाता यहाँ से कुछ ना कुछ। और आजकल तो भट्ट हो रहे हैं ना दादी किसी ने भट्ट नहीं दिया यार मुझे। बल्ली जानी है पुराने से अरे कोई से भी है भूजने तो है
बट भूज के मजा आता, वैसे तो खाए नहीं जाते। तू मांग तो सही जल्दी जाना, तेरे तो बोल तो सही। मुझे क्या पता क्या है घर पे। एक भट्ट है, एक जुंगरियाल है। जुंगरियाल नहीं चाहिए, बट चाहिए। जुंगरियाल तो मैंने पापा को दी थी। और फिलहाल हम पैकिंग कर रहे हैं, सुबह की तैयारी, क्योंकि मुझे सुबह 6 बजे निकलना है कोटद्वार वाली बस में। कोटद्वार वाली क्या ये बिस्किट, दिल और ये दिल बिस्किट बुआ ने भेज रखी है मेरे लिए। रुको, ये सबसे लास्ट में डालूंगी ऊपर से, वरना ऐसे चूरे चूरे हो जाएंगे। तुझे दूध पीने बैठे कर पीनी दूध। हाँ बैठ के ही पीने बोलूँ, बैठ के। तो अभी मेरे बैग होने वाला बहुत भयंकर वाला, वाली खाली ये भारी। ऐसे क्यों आ रही है वीडियो, देखो। पन्नी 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 ये कैसी है? ये तो ठीक है, हट जा। तो चलो फिलहाल मैं आ जरा ये सामान तमान बैग में घुसेड़ती हूँ। टॉर्च बुझाओ कर रही है। रुको, हाँ रुको रुको, आ रही। पर मेरे को पता नहीं ना ऊपर कहाँ रखा हुआ। मैं लगा जाऊं आराम से गेट, रुको इधर को लगाओ ना ऐसे। लगाओ से ना पक पक। हाँ, नीचे कीड़े तो नहीं लगे उसे, उड़ने वाले कीड़े। उड़ने वाले कीड़े कोई नहीं, छांट देंगे तो छीट लेंगे। और रख रहे क्या? हाँ बस इधर डाला यार, मैं कन के ले जाऊँ बैग था। इधर है नहीं बहुत सी भैया, ये मेरे को ऐसा लग रहा है ये मैं बेचने पड़ेंगे। इधर तो लगा। साफ सी अरे हाँ, दाल एजेंसी रहे ऐसी ना, क्या बोल रहा तुम? पता नहीं क्या बोलते हैं। डेरल मिला कि ना रहे सु कुटी रेन से कुटोरी इन्हें कने च। रुको ना, मैं अपने हिसाब से डालूंगी, आप सारा सामान यहाँ पे रखोगे, मेरे को क्या क्या ले जाना है तो मैं अपने हिसाब से डालूंगी। पानी पी लो पहले, पानी पी। मैं क्या पता, तुमने तो धारी कक धरी ददिल रही यहाँ से हर झेली यू चाहिए ना ना सच बेटी ये क्या था? क्या पहले कौन तो नीचे दाव देख लो, आपने डाले क्या इसके अंदर? थाम तो सही था। हाँ तो ये मैं डाला तुम देख ले फिर कर तो पर छोड़ ली जा ना नीचे। पर तो सुबह के 5:30 हो रही है और यहाँ पे नाश्ता बन रहा है। तो क्या हो गया दादी, 15 मिनट लगते हैं यहाँ से ऊपर जाने में। गर्मी हो सागर चल कोई बात नहीं, 2 मिनट लगेंगे आलू के बनने में। मतलब 5:30 नहीं हुई अभी, 5:15 है 5:21। 5 रुक जाओ, मेरी रोटी बना रही। और दादी बना रही सब्जी, मैं बना रही रोटी। कच्ची है वो। और ये दादी मेरी रोटी पैक कर रही है सरकारी कागज में। दादी फोटो, ये दादी और ये दादी अभी भी थोड़ा बहुत सेम ही है। ये कौन है, श्रुति? ये चाची देखना तब कितनी पतली थी। क्या ले जा रही फोटो? दादी कौन सी, ये वाली? छोटी कौन सी छोटी, ये वाली? छोटी वाली ले जा रही, बड़ी वाली ले जा। और ये है मेरे दादा और दादी। मेरी दादी, आपकी शक्ल किस पे आ रही है? बुआ पे, छोटी बुआ पे। तो फिर वो छोटी बुआ मेरे पे नहीं है। नहीं दादी, बहुत भारी हो बस की नहीं आपके। हाँ नमस्ते। नमस्ते। तुम्हें देहरादून कब जाना? हाँ निकलिए तुम घर बैठे। आओ दाल जी दाल लड़की नानी था ना बड़ा गया। हाँ हाँ आ गया। आज तो नौकरी वाले आते चले गए सारा। हाँ हाँ हिमगिरी से। ये तो हिमगिरी है। हाँ 5:30 बजे जाना। ये देखो जरा तुम, हम कितने सारे लोग हैं जाने के लिए। आनी नहीं अभी रोडवेज। चलो भाई, हमारी बस आ चुकी है। भर के लाए इसमें, दादी ने पत्थर भर के दिए क्या गाँव से।
अभी निकालो तो सामान पता चलेगा क्या। ले जा तू, लेके जाके। मैंने बस में ना एक बंदे को बोला है भैया बैग उठा के देना, उससे उठा ही नहीं पता है वो बैग। बोल रहा क्या भर रखा है इसके अंदर। तो मैंने तो कहा बोलेगा ही ना, अब ऐसा बैग किसी को बोले कि भैया उठा के देना, वो पहले सोचा लाओ मैं हेल्प कर देता हूँ। क्या है इसके अंदर ऐसा? मैं कद्दू भर रखा उसके अंदर। हद हो गई। अरे राम। कोई बुखार सा आ रहा है यार थोड़ा थोड़ा। रास्ते की ठंड लग गई लग रहा है मुझे। इतनी बारिश आ गई थी ना अचानक से, ठंडा। वहाँ तो अभी भी बारिश हो रही है, हम्म। अभी भी बारिश हो रही है इधर, तगड़ी वाली वो भी हल्की हुई तब मैं निकला। गले में अलग दर्द हो रहा। उससे पता चलेगा कि गर्म हो रही है। हाँ उससे भाप आ रही ना गर्म में। वो हाथ नहीं लगा रहा, वरना अभी तक तो चेप देता इधर। खा ले, देखो हमने भट भूजे हैं यहाँ पे अभी। क्या खा ले। क्या तुझे नहीं दे रहे खाने के लिए? ले ले इसमें से, हाथ लगा। इसमें से ले, इसमें से यहाँ से ले ले इसमें से, निकाल ले। हाँ निकाल, गलम निकाल, गरम। निकाल ले, उठा ले, उठा उठा। ये सारे मिक्सर रहने देना, क्या हो गया? पता चल गया उसे गर्म हो रहा है। नहीं हो रहे गरम, देख नहीं हो रहे, नहीं हो रहे। ठंडा हो रहा, ऊपर हो गया। लगा, उठा मुंह में डाल ले, वो चबाए कैसे को। जाके इधर की तरफ। तो कल रात को तो हालत ख़राब हो गई थी और ब्लॉग कुछ नहीं बन पाया क्योंकि मैं बैंड बज गई थी और मैं सो गई। और आज मैंने ये सारा यहाँ पे सोफ़ा था वो हटवाया क्योंकि वो ऑलरेडी ख़राब था। फिर ना कमरे में घिस पिच मेरे को तो बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। तो मैं कब से सोच रही थी ठंडी आएंगी तो वो, क्योंकि वो वैसे भी टूट रखा है। तो अभी मैंने ये सब मतलब निकाला यहाँ से, सब साफ़ करा। अब यहाँ पे थोड़ा खुला जगह हो जाएगी। तो अभी मैं फटाफट से ये साफ़ करती हूँ, अभी पोछा वोछा मारती हूँ। अब ये इसको नीचे रखेंगे यहाँ पे क्योंकि ये बीच में साला ऐसा लगता था मुंह पे, बट अब ये सही हो जाएगा। अभी नीचे चला जाएगा, जो चेयर जाएगी बाहर। तो चलो फिलहाल मैं फटाफट साफ़ सफाई करती हूँ यहाँ पे, झाड़ू पोछा। फिर मेरे को नहाना भी है। तो छींक आने में लग रही है जब से धूल घुस गई पूरी नाक में। अच्छा फाइनली कमरा सेट आउट हो चुका है, ये खाली खाली एकदम। तो मेरा सुबह नाश्ता वैसे हो जाता है इनके साथ जब ये ड्यूटी जाते, लेकिन आज मैंने कहा थोड़ा सफाई कर लूँ। और सफाई करते करते 12:15 हो गया और अभी नाश्ता रखा हुआ है मैंने यहाँ। और अभी तक अब नाश्ता हो रहा खाने के टाइम पे। कोई नहीं, 2-2:30 बजे फिर खा लूँगी। वैसे तो भूख मुझे बहुत जल्दी भूख लग जाती है। तो फ़िलहाल मैं नाश्ता करती हूँ, ठीक है। बाकी देखते हैं शाम को आएंगे क्या करेंगे। तो फ़िलहाल अभी बाकी आज का ब्लॉग यहीं एंड करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक बाय बाय, टेक केयर, गुड नाइट। खोल दूँ? हाँ हाँ खोलो। क्या है? सोफा ने बाहर निकाल दिया। क्यों? क्यों, क्या क्या करना उसका, तोड़ तो देंगे। और जलाने के काम आएगी उसकी। तो अभी दादी का फ़ोन आया था तो हमें पता चला कि जो हमारे गांव में थाड़ है ना, तो वहाँ से जो नीचे वाला खेत है और उसके जो नीचे वाला खेत है और उसके नीचे रास्ता था। तो पूरे दोनों खेत हमारे नीचे जा चुके हैं, पूरा ऐसा हो गया वो करके। और जहाँ पे हम बर्तन धोते थे वहाँ से नीचे पूरी ऐसे ढलान हो रखी, जैसे वो रवाड़ नहीं आती वैसा। अगर 1-2 दिन और बारिश हुई ना तो हमारे घर का भी भैया कुछ पता नहीं। अब वो परसों ही हम इतने सारा ढूंगे सार रहे थे कि वो बने तो भाई आज तो मतलब इतना कुछ देखने को मिल रहा है अभी। और अब डर लग रहा है घर में कि पता नहीं घर का क्या सीन होगा भयंकर। ऐसे भी हो रहा। अब हमने वो आधा तो बनवाया, नीचे चैया रखवाया, तो जब पत्थर सारे इतने सारे, इतनी मेहनत करी और एंड में वो गया। मेहनत ही काम नहीं आई, बताओ।